जय श्री राम मेरे सभी भाइयों को। आज मैं EvoFox Ronin TKL वायर्ड मैकेनिकल कीबोर्ड अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। ये रहा इसका डब्बा। इसके अंदर ये रहा अपना एक्सेसरीज बॉक्स। इसके अंदर है डिटैचेबल वायर टाइप A टू टाइप C और एक 2-in-1 स्विच पुलर और कुछ कीज। अब ये रहा फाइनली अपना कीबोर्ड। ये कीबोर्ड के डब्बे में इंस्ट्रक्शन लिखा गया है और कीबोर्ड के साथ आपको यूजर मैनुअल, वारंटी कार्ड और कुछ पोस्टर मिल जाते हैं। चेक करिए कीबोर्ड साउंड। तो कनेक्ट कर लेते हैं अपने कीबोर्ड को लैपटॉप से। यूएसबी को लगा देने हैं आपके लैपटॉप या पीसी में टाइप सी केबल को अपने कीबोर्ड में। और ये है इसका डेडिकेटेड वॉल्यूम कंट्रोलर। अप डाउन स्क्रॉल करके वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं और साइड में बटन है इससे म्यूट अनम्यूट। मुझे इसका म्यूट बटन उतना कंफर्टेबल नहीं लगा। और चलिए देखते हैं अपने RGB कलर्स। देख सकते हैं कितना ऑसम है। वाह यार, ये तो काफी कमाल है। और इस कीबोर्ड में आपको मिल जाता है मिलियंस ऑफ RGB इफेक्ट्स। तो RGB की नसें बहुत अच्छे से कर सकते हैं आप। अगर उससे भी मन ना भरे तो इसके लिए एक डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर भी है जिससे आप RGB कस्टमाइज कर सकते हैं। कोई सा भी की खराब हो जाए तो उसे भी कस्टमाइज कर सकते हैं। और हाँ, आप जब इसके सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने जाएं तो हो सकता है कि आपको नहीं मिले, तो इससे कोई टेंशन की बात नहीं है। आपको EvoFox Ronin के व्हाट्सएप नंबर मैं दे दूंगा लिंक, उस पर मैसेज करना है, आपका प्रॉब्लम लिखना है, आपका कीबोर्ड मॉडल, और वो उधर से सॉफ्टवेयर भेज देंगे। तो धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। फिर से जय श्री राम। फिर मिलते हैं।